जय श्री राम। एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे मिनी ब्लॉग में। सुबह की बज रहे हैं 6 और आज भी मौसम सुहावना हो रहा है। मैं डाल रही हूँ पक्षियों को दाना। पक्षी मेरा इंतजार कर रहे हैं। देखिए मौसम बहुत सुंदर हो रहा है। सभी पक्षी